मामू क्या बना रहे हो ये? चावल फुलौने का छल्ला। काय का छल्ला? चावल धोने का। चावल धोने का। पानी में हो जाता है, चावल रह जाता है और फूल जाता है। अच्छा, थोड़ा उधर को हटा और मैं कर अभी दिखा दूँ टेप को। हटा दिया, हटेगी तो क्या है ये? चावल धोने का चल्ला। चावल धोने का चल। हाँ, चावल धोने का चल्ला। अच्छा, चावल धोए जाते। जंग नहीं आएगी इसमें, कई साल कुछ बतेरा। तुमसे मैंने कहते हमने नीचे रख दियो तो तुमने इतना नीचे में पड़ा। ये वाला काम चल रहा है भैया यार। ये हुआ एक में, अब दूसरी में। ये बाबू लोहार छपरी हैं, ये चावल धोने का छल्ला बना रहे हैं। इससे चावल धुलते हैं। ये एक तो इन्होंने बना दिया, अब ये दूसरा बना रहे हैं। बाबू लोहार छपरी।